वीडियो दिखाया करेंगे जिसमें बीच साइड करते हैं। देखा पापा मम्मा ड्राइव लगा के रख के वीडियो के अंदर तो क्रॉप किया करेंगे। इसको वीडियो को सिलेक्ट करके लगा दिया करेंगे, वो आपका घूमता हुआ लोगो लग जाता है। मैं बता रहा हूँ वीडियो 15 मिनट हो गई है। चलो ये हमारा गुठा लोगों को घूमना होता है। वीडियो बनाने लगे